And now we have news from Madhya Pradesh, from Chhindwara, where the deaths of the children happened due to the cough syrup. Now it seems that the Madhya Pradesh government officials will be monitoring the treatment that is being provided to the children. Officials from Chhindwara district are assigned duties to keep an eye on children being treated at different hospitals of Nagpur. Chhindwara administration has named many officials along with doctors who will go to Nagpur to check the health of children on hourly basis. 7 kids from Chhindwara and 2 kids from Betul were admitted in Nagpur. All of their medical expenses will be paid by the government itself. Joining us right now is India Today's Ravish Pal. Ravish, tell us more about this development. क्या हुआ है, अब सरकार क्या कर रही है आगे? देखिए, कल जब मुख्यमंत्री नागपुर आए थे तो उनको इस बात से अवगत कराया गया था कि जिन बच्चों की मौत हो गई है उनके अलावा भी कई बच्चे हैं जो इस वक्त नागपुर में एडमिट है। तो अब उस पे मुख्यमंत्री ने कल यहाँ पे लोगों को भरोसा दिया था, आश्वासन दिया था कि इनका ध्यान भी अब मध्य प्रदेश सरकार रखेगी। और मुख्यमंत्री के जाने के बाद आज एक टीम बनाई गई है डॉक्टर्स की और सीनियर ऑफिशियल्स की छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से, जो नागपुर में 5 अलग अलग हॉस्पिटल्स में छिंदवाड़ा के 7 बच्चे और बैतूल के 2 बच्चे जो एडमिट हैं उन पे अर्ली बेसिस पे उनके हेल्थ की निगरानी करेगी। और नागपुर के जो 5 अलग अलग हॉस्पिटल्स हैं, जीएमसी नागपुर है, एम्स नागपुर है और 3 प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, जो यहाँ पर ये डॉक्टर्स की ऑफिसर्स की टीम जाएगी और जब तक सभी बच्चे ठीक होकर वहाँ से वापस नहीं आ जाएंगे ये टीम वहीं पे रहेगी। और सिर्फ यही नहीं, इनका जितना भी खर्चा आएगा ट्रीटमेंट का, सरकार ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि वो सारा खर्चा जो है वो भी मध्य प्रदेश सरकार अब बियर करेगी। और कुल मिला के अभी तक टोटल 9 बच्चे ऐसे हैं जिनका अभी भी क्रिटिकल कंडीशन में नागपुर के अलग अलग हॉस्पिटल्स में ट्रीटमेंट चल रहा है और इसीलिए इन ऑफिशियल्स की ड्यूटी लगाई गई है। और साथ ही में मध्य प्रदेश सरकार के डॉक्टर्स रहेंगे इनके साथ, जो उन बच्चों की हेल्थ पर लगातार नजर रखेंगे और अर्ली बेसिस पे इसकी रिपोर्ट जो है वो मध्य प्रदेश सरकार को भेजी जाएगी। और इसके बाद अगर जरूरी हुआ तो और नागपुर के अलावा कहीं और बड़े सेंटर्स में ले जाना होगा तो मध्य प्रदेश सरकार अपनी पीएमसी एम्बुलेंस सेवा के जरिए इन बच्चों को एयरलिफ्ट करके बड़े हॉस्पिटल्स या बड़े सेंटर्स के लिए भी ले जा सकती है। राइट, थैंक यू फॉर ऑल दोस डिटेल्स।